इतने ज्यादा बेरहम कैसे हो सकते हो आप? एक बेजुबान जो अपना दर्द और पीड़ा बता भी नहीं सकता, उसे इस तरीके से मार रहे हो जिसे अभी ही उसे खत्म कर दोगे आप। अगर वो डॉग इस पिटाई के पलटवार में या अपने बचाव में वापस अटैक करता है तो इसे लेकर आप सुप्रीम कोर्ट तक चले जाओगे कि डॉग समाज के लिए बिल्कुल सही नहीं है, वो समाज में रहने के लायक नहीं है। इसका एकमात्र रास्ता है कि डॉग को समाज से हटा दिया जाए। लेकिन कोई भी ये नहीं देखेगा कि वो स्ट्रीट डॉग के साथ आप कैसा बिहेव कर रहे हो, क्योंकि कोई भी जानवर बिना मतलब के ना तो काटता है ना तो मारता है, उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है। एक बात आपको ध्यान रखनी होगी कि आप उसे अगर मार रहे हो तो दर्द उसे भी होता है, पीड़ा उसे भी होती है। आपको थोड़ी दया भावना रखनी पड़ेगी यार कि उसे आप क्यों मार रहे हो।